गुड मॉर्निंग डियर चिल्ड्रन, वेलकम बैक टू ग्रेड 8 हिंदी ऑनलाइन क्लास। हैव यू कंप्लीटेड ऑल इन द नोट्स? आर यू प्रिपेयरिंग फॉर द फर्स्ट मिड टर्म टेस्ट? डू नो व्हाट आर द पोर्शंस फॉर द फर्स्ट मिड टर्म टेस्ट? दिस टाइम ओनली आई हैव गिवन लेटर्स एंड लेसन वन, ओके? सो आई थिंक यू ऑल वुड हैव कंप्लीटेड दिस वन, फर्स्ट लेसन एंड लेटर्स। स्टडी थरोली, राइट वेल, ओके? So before I am starting, giving one instruction. While writing in the test paper, please listen here. You have to write Hindi and English same line. The answer and question same line. So question you have to write English. Hindi will hang, English will sit. That's all the different. Okay. Now you have to follow this. Okay, children. Next, listen here. Today I am going to revise lesson one. Today I am going to revise lesson 1. What is the topic? Sare jagah se acha. Okay. Have you noticing? Have you noticed? Okay. Do you know to sing? I think you all know to sing this song. I did not tell to memorize, isn't it? So just learn the song. But this time I have taken only from the booklet. What I have given in the booklet, that only you have to study thoroughly, okay? You study thoroughly what I have given in the book, letters and lesson 1, okay? Now come to the lesson, part 8, lesson 1. Sare jahan se acha. What's the meaning? Our country is the best country in this world. Sare jahan se acha. Angrezi mein arth likhiye, right meanings in English. Angrezi mein arth likhiye, right meanings in English. What's the first word? Hindustan. I can ask question, but I am teaching alone. It's not interaction here. So you are looking the video online, isn't it? So look here carefully and read well and study. Okay. So Hindustan, India. Hindustan, India. Parvat mountain. Parvat mountain. Asma sky. What's the meaning? Asma sky. What's the meaning? Parvat mountain. What's the meaning? Hindustan, India. Next, Hamsaya, Hamsaya, Hamsaya. What's the meaning of Hamsaya? Neighbor, Hamsaya, neighbor. Next, Sandari, what's the meaning of Sandari? Gatekeeper, Sandari, gatekeeper. Next, Paswa, what's the word Paswa? God, Paswa, God. Gulsan, what's the meaning of Gulsan? Flower garden, Gulsan, flower garden. Next, Dam, what's the meaning of Dam? Breathe, Dam, breathe. What's the meaning of Rusk? Jealousy, rusk, jealousy, rusk, jealousy. Next, Jina. What's the meaning? Jina, heaven. Jina, heaven. Look once more here. Do you know this one? Hindustan. What's the meaning? Hindustan, India. What's the meaning? Parvat, mountain. Asman. What's the meaning? Asman, sky. Hamsa. What's the meaning? Neighbor. Sandari. What's the meaning? Sandari, gatekeeper. Paswa, God. Gulsan. What's the meaning? Gulsan, flower garden. Dam, what's mean dam? Breathe. Next, rusk, what's mean rusk? Jealousy. And jina, heaven. Jina. Next, look here. Vakyo mein prayogi kiji. Vakyo mein prayogi kiji. Make in sentences. Okay. So, I have given 5 words. Hamara. What's mean hamara? Our. Hamara, our. Hamara Bharat. सारे जगह से अच्छा है. हमारा भारत सारे जगह से अच्छा है. व्हाट्स द मीनिंग ऑफ दिस? हमारा मीन्स अवर, भारत मीन्स इंडिया, सारे जगह से अच्छा है मीन्स बेस्ट कंट्री दैन दिस द होल कंट्री होल वर्ल्ड. ओके, हमारा भारत सारे जगह से अच्छा है. नम्मुडे नाडु इंद उलगत्तिले अनैत्तु नाट्टै विड सिरंद नाडु. हमारा भारत सारे जगह से, जगह मीन्स वर्ल्ड, अच्छा है, गुड. और कंट्री इज द बेस्ट कंट्री इन दिस वर्ल्ड. ओके, नेक्स्ट गोदी. व्हाट्स मीन ऑफ गोदी? लैप. गोदी, लैप. हम भारत माता की गोद में पलते हैं. हम भारत माता द आदर इकबाल. हु वाज द आदर ऑफ दिस पोयम? डॉक्टर इकबाल वाज द आदर ऑफ द पोयम. व्हाट ही टेल्स इन दिस पोयम? ही टेल्स इन हिज पोयम मदर लैंड इज ए लाइक मदर. We are playing in the lap of the mother. He is telling the motherland, motherland's lap. He is telling the mother's lap. The mother, so he is feeling here the motherland, and the land is like a mother.
So we are playing in the motherland slab. Okay, the mother, like mother slab, we are playing in the land. Okay, हम भारत माता की गोद में पलते हैं. He is telling the motherland is a mother. In the mother slab, we are growing. We grow in the motherland's mother's lap. हम भारत माता की गोद में पलते हैं. पलना ग्रो. ओके, वी ग्रो इन द मदर्स लैप. हम भारत माता की गोद में पलते हैं. नेक्स्ट मजगब. और सुनना मजगब रिलीजियंस. मजगब मीन्स रिलीजियंस. वी हैव मेनी रिलीजियंस. डू नो व्हाट आर द रिलीजियंस वी हैव? मजगब. वी हैव द हिंदू, क्रिश्चियन, मुस्लिम, लाइक दिस मेनी रिलीजियंस. सिख, मेनी रिलीजियंस आर देयर, इज़न्ट इट? So our religions is not teaching about the against. Virodh nahi sikhate hain. Don't be enmity. It is not teaching to the enmity. It is telling, every religion is telling, love each other. So hamara mazhab virodh nahi sikhata hai. Our religions is not teaching us the virodh, enmity. But people only it is creating. Okay, our religions not creating, not telling anything to us. Hamara mazhab virodh nahi sikhata. हमारा मजहब, अवर रिलीजियंस आर नॉट टीचिंग अस एनी अगेंस्ट. ओके, एनी अगेंस्ट थिंग्स. विरोध नहीं सिखाता. एनिमिटी ऑल्सो यू कैन टेक हियर. विरोध अगेंस्ट कैन टेक आर एनिमिटी वी कैन टेक. इट इज नॉट टीचिंग अस एनी एनिमिटी. ओके, नेक्स्ट बैर. बैर मीन्स एनिमिटी. बैर वर्ड्स मीनिंग एनिमिटी. आपस में बैर नहीं रखना चाहिए. आपस में बैर नहीं रखना चाहिए. वी शुड नॉट कीप एनिमिटी ईच अदर. आपस में मीन्स ईच अदर. बायर मीन्स एनिमिटी. नहीं रखना चाहिए. वी शुड नॉट कीप एनिमिटी ईच अदर. वी शुड नॉट कीप एनिमिटी ईच अदर. नेक्स्ट आपस में. अगेन इट इज कमिंग. आपस में ईच अदर. वी हैव कैन राइट दिस सेंटेंस ऑल्सो फॉर दिस. सेज आपस में प्रेम से रहना चाहिए. वी हैव टू लिव ईच अदर. वी हैव टू लिव ईच अदर विथ लव. ओके, आपस में प्रेम से रहना चाहिए. वी हैव टू लिव ईच अदर विथ लव. आपस में प्रेम से रहना चाहिए. आपस में मीन्स ईच अदर. आपस में प्रेम से रहना चाहिए. वी हैव टू लिव. वी हैव टू लिव ईच अदर विथ लव. ओके, आपस में प्रेम से रहना चाहिए. नेक्स्ट लुक हियर द क्वेश्चन आंसर. प्रश्नों के उत्तर दीजिए. आई थिंक सेंटेंस मेकिंग यू आर क्लियर. सेंटेंस मेकिंग मीनिंग्स. नाउ लुक द क्वेश्चन आंसर. प्रश्नों के उत्तर दीजिए. प्रश्नों के उत्तर दीजिए. आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस. नाउ भारत की महिमा कैसी बताई गई है? हाउ यू कैन से दिस क्वेश्चन कैन राइट द फुल लाइन्स फुल पोएम. ओके, बट आई हैव गिवन ओनली टू सेंटेंसेस. लिसन हियर. भारत की महिमा कैसी बताई? व्हाट एवर टोल्ड इन दिस पोएम दिस मदरलैंड इज डॉक्टर इकबाल हैज टोल्ड इन दिस पोएम. व्हाट एवर ही टोल्ड इन दिस पोएम ही हैज टोल्ड इन दिस पोएम. आवर कंट्री इज द बेस्ट कंट्री इन दिस वर्ल्ड. आवर कंट्री इज द बेस्ट कंट्री इन दिस वर्ल्ड. एंड दिस लैंड इज लाइक ए रोज गार्डन. वी आर द स्काईलार्क इन दिस लैंड. एंड पर्वत वो सबसे ऊंचा. व्हाट इज इट देन? वी हैव द हाईएस्ट माउंटेन विच इज द हिमालय माउंटेन इज देयर. एंड आवर द स्काई इज द नेबर ऑफ द माउंटेन. एंड द माउंटेन इज गेट कीपर फॉर आवर कंट्री. एंड हियर मेनी रिलीजियंस आर देयर. एंड हियर मेनी रिवर्स आर देयर. एंड आवर रिलीजियंस आर मेनी रिलीजियंस पीपल आर लिविंग. दे हैव नो एनिमिटी ईच अदर. The every religions are teaching us this, love each other. These all it is telling. This poem he is telling. So these all the things we have to write. But I have given in two sentences this one. Hamara Bharat saare jahan se acha hai. Hamara Bharat saare jahan se acha. What's meaning? Our country is the best country in this world. Ek desh gulabon ka bagicha hai. This country is like a rose garden. This country is a देश गुलाबों का बगीचा. मीन्स गार्डन. दिस कंट्री इज लाइक ए रोज गार्डन. सो इन द गार्डन मीन्स देयर एनिमल्स बर्ड्स एवरीथिंग विल बी देयर. इज़न्ट इट? बर्ड साउंड वी कैन हियर. वी कैन गेट गुड स्मेल. सो दीज ऑल द थिंग्स हैव इन अवर मदरलैंड. भारत की महिमा कैसी बताई गई? हमारा भारत सारे जहाँ से अच्छा है. ये देश गुलाबों का वाट गुलाब से मीनिंग रोज. और कंट्री इज द रोज गार्डन. ओके, वही रोज गार्डन. गिवन द एग्जाम्पल रोज गार्डन. कैन गिवन अनदर गार्डन बिकॉज द रोज गार्डन वाई देर इज मेनी डिफिकल्टीज आर देयर. इवन देर विल बी ए गुड फ्रैग्रेंट फ्लावर इज देयर. ओके, सो आवर कंट्री ऑल्सो लाइक एवरीथिंग इज देयर. प्रॉब्लम्स ऑल्सो विल बी देयर. इवन आवर कंट्री इज द गुड कंट्री. ओके,
नाउ द सेकेंड कम टू द सेकेंड क्वेश्चन. हमारे देश के पर्वत के बारे में लिखिए. टेल अबाउट अवर माउंटेन. टेल अबाउट अवर माउंटेन. वी कैन से दैट ऑल्सो अबाउट माउंटेन मेनी थिंग. हमारे पर्वत हिमालय सबसे ऊंचा है और हिमालय माउंटेन इज द हाइएस्ट माउंटेन. ये पर्वत आसमान की पड़ोसी है. इन द पोएम गिवन दिस में चोली ये पर्वत आसमान की पड़ोसी है. दिस द नेबर ऑफ द माउंटेन इज द नेबर ऑफ द स्काई. सी द ये पर्वत आसमान की पड़ोसी है. द माउंटेन इज द नेबर ऑफ द पड़ोसी मीन्स नेबर. आसमान मीन्स स्काई. द माउंटेन इज द नेबर ऑफ द स्काई. ओके हमारे पर्वत हिमालय सबसे ऊंचा है. यह पर्वत आसमान की पड़ोसी है. दिस इज द नेबर ऑफ द स्काई. देन यह हमको पहरेदार है. इट इज द गेट कीपर ऑफ अस. ओके इट इज द गेट कीपर ऑफ अस. डिड यू अंडरस्टैंड दिस क्वेश्चन. हमारे देश के पर्वत के बारे में लिखिए. टेल अबाउट अवर राइट अबाउट अवर माउंटेन. हमारे पर्वत हिमालय सबसे ऊंचा है. हमारे पर्वत हिमालय सबसे ऊंचा है. अवर माउंटेन हिमालय इज द हाइएस्ट माउंटेन. यह पर्वत आसमान की पड़ोसी है. दिस इज द नेबर ऑफ द स्काई. दिस इज द नेबर ऑफ द स्काई. यह माउंटेन इज द नेबर ऑफ द स्काई. यह पर्वत आसमान की पड़ोसी है. यह हमको पगरेदार है. दिस इज द गेट कीपर ऑफ अस. ओके यह हमको पगरेदार मीन्स गेट कीपर. अंडरस्टूड. नेक्स्ट क्वेश्चन कम टू थर्ड क्वेश्चन. ओनली थ्री क्वेश्चन आर हियर. नालू किया. इस कविता में देश की भक्ति भावना कैसी प्रकट की गई है. सी इस कविता में देश की भक्ति भावना कैसी प्रकट की गई. इन दिस पोयम हाउ द डिवोशन भक्ति एक्सप्रेस द डिवोशन. इन दिस पोयम हाउ एक्सप्रेस द डिवोशन. हमारी मातृभूमि में कई धर्म हैं. मैनी रिलीजियंस आर देयर इज इट. हमारी मातृभूमि में कई धर्म. मैनी रिलीजियंस आर देयर इन अवर मदरलैंड. ये सब एकता का पाठ सिखाते हैं. वॉट इट इज टीचिंग अस बी टूगेदर. ये सब एकता का पाठ सिखाते हैं. एवरी रिलीजियंस आर टेलिंग अस लिव टूगेदर लव ईच अदर. इफ यू लव ईच अदर वी ऑल विल बी टूगेदर. वेन वी आर फाइटिंग ओनली वी विल बी सेपरेटेड. सो एवरी रिलीजियंस आर टीचिंग अस बी टूगेदर लव ईच अदर. ओके सो अवर इट इज टेलिंग अवर रिलीजियंस आर टेलिंग देश की भक्ति. इट इज ओनली एक्सप्रेसिंग अवर भक्ति भावना. So automatically they will like love their country. If they are happy, they will be love their country, isn't it? हमारी मातृभूमि में कई धर्म हैं. ये सब एकता का पाठ सिखाते हैं. These all teaches the unity. Okay. So हमारी मातृभूमि में कई धर्म हैं. ये सब एकता का पाठ सिखाते हैं. I think children you are clear. Study well and write well exam. All the best for the first midterm test. We can meet in the next class. Dhanyavad. After the exam, after the test. Okay? Dhanyavad.